अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएंगे चिकन टिक्का। चिकन 500 ग्राम लिया है और इसमें सबसे पहले हम जो फर्स्ट मैरिनेट करेंगे उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च, और आधा चम्मच नमक, दो चम्मच सिरका, इसको मिलाकर हम रख देंगे और दूसरा मैरिनेट तैयार करेंगे जिसमें कि हमने ये सब लिया है। दही, फ्रेश क्रीम, कॉर्नफ्लोर, ब्लैक सॉल्ट, तंदूरी मसाला और जिंजर गार्लिक पेस्ट, फूड कलर। इन सबको हम एक साथ मिला देंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इस मसाले में सभी चिकन के पीस को हम इसमें बहुत अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसको हम 2 घंटे के लिए रखेंगे या कुछ ज़्यादा वक्त और रख सकते हैं। जितना रखेंगे ज़्यादा टाइम उतना अच्छा बनेगा। थोड़ा मसाला लगा के रखना अच्छा होता है। ये बहुत अच्छे से तैयार हो गया है और अल्हम्दुलिल्लाह 2 घंटे हो गए हैं। अब हम करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम नॉन स्टिक तवे पर तेल डालेंगे, उसको, ठीक है ना। अब इसमें हम एक के बाद एक पीस डालेंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ है ये। देखिए हमने इसको अब ये लो फ्लेम पर भी करना है। बहुत अच्छा तैयार हुआ है ये अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही अच्छा माशाल्लाह। एक बार ज़रूर बनाएं, बहुत आसान है, बहुत इजी है, वक्त भी कम है, बस मसाला लगा के रखने का है, बाकी तो कुछ भी नहीं है। बहुत अच्छा सा टिक्का हम घर में तैयार करके खा सकते हैं। और पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट तो ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।